यार ये खसी रुकने का नाम ही नहीं ले रही। एलर्जिक कफ सबसे इरिटेटिंग होती है। एएपी भी परेशान हो। सबसे पहले लेवोचेटिरिजीन 5 मिलीग्राम या सेटिरिजीन 10 मिलीग्राम लो। ये एलर्जी को कंट्रोल करता है। घर पे हो तो 1 कप जिंजर तुलसी टी पी लो, ये थ्रोट को सूधे करेगा। स्टीम लो, साथ में 1 ड्रॉप यूकलिप्टस ऑयल डाल लो, एलर्जेंस कम हो जाएंगे। और सबसे जरूरी मास्क पहनो और डस्ट और पोल्यूशन से बचो, क्योंकि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्यूर। टिप्स यूजफुल लगी तो लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करना। बाय बाय खासी।